फ्रेंड्स हमारे पास देखिए कितने सारे अमेजिंग टॉय और एनिमल है। चलो आज हम इन्हें देखते हैं। वाओ, ट्रैक्टर, ग्रीन कलर का ट्रैक्टर। वाओ, ये तो बहुत सुंदर है। वंडरफुल, वेरी नाइस। वाओ, कार्पेट ट्रक, ऑरेंज एंड ग्रीन कलर का कार्पेट ट्रक। ये तो बहुत सुंदर है। वाओ, बंडूल, वेरी नाइस। वाओ, काव, व्हाइट एंड ब्लैक कलर की काव, ये तो बहुत अमेजिंग दिख रही है। वाओ, वेरी नाइस, बंडूल। वाओ, ऑयल टैंकर, ये येलो कलर का ऑयल टैंकर। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वेरी नाइस, बंडूल। वाह, ये है रेड कलर का मिनी ट्रक। अब ये वाह, तो रेड कलर का मिनी ट्रक है। ये तो बहुत सुंदर है। बंडूल, वेरी नाइस। वाओ, घोड़ा, ये तो बहुत सुंदर दिख रहा है। ये वाओ, अमेजिंग, वेरी नाइस। वाओ, ये तो चमगादड़ है। ये तो बहुत काले कलर का है और अलग ही दिख रहा है। वाओ, ये भी बहुत सुंदर है। वेरी नाइस, बंडूल। वाओ, मेंढक, ये तो बहुत अलग दिख रहा है। वाओ, वेरी नाइस, बंडूल। वाओ, सैंड ट्रक, येलो कलर का सैंड ट्रक। वाह, ये तो बहुत सुंदर है। वेरी नाइस, बंडूल।